हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग। दिस इज सुनील और आज इस वीडियो में मैं करने वाला हूं एक बहुत ही शानदार बेहतरीन स्पीकर की अनबॉक्सिंग। वो स्पीकर है FND का W40 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर। जी हाँ दोस्तों, ये स्पीकर इतना शानदार और जानदार स्पीकर है कि आपको इसकी साउंड क्वालिटी जब सुनेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस स्पीकर को लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली भैया को कॉल कर सकते हैं। भैया का नंबर वीडियो के बीच बीच में फ्लैशबैक होता रहेगा। साथ ही साथ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा भैया का नंबर। और इसकी वैसे MRP जो है वो 12,990 रुपए है, लेकिन अगर आप भैया से परचेज करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ ये आपको मिलेगा 6,000 रुपीज में। जी हाँ दोस्तों, 6,000 रुपीज में। ये ऑनलाइन से भी बहुत ज्यादा सस्ता भैया की शॉप पे मिल रहा है। भैया का एड्रेस और भैया का मोबाइल नंबर मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आपको इसके लिए कुछ नहीं करना है। अगर आप इस स्पीकर को लेना चाहते हैं तो भैया को डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और भैया जो इसका अमाउंट है 6,000 रुपये, वो आप इस भैया को गूगल पे या कोई भी डिजिटल ट्रांजेक्शन करके, पेटीएम वगैरह कुछ भी करके इस स्पीकर को आप ले सकते हैं। ज्यादा देरी नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट। तो गाइज, ये रहा इसका रिटेल पैकेजिंग। कुछ इस तरह के अट्रैक्टिव सी पैकिंग में ये आता है। इसमें आगे की तरफ FND की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, नीचे की तरफ W40 हाई फिडेलिटी वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर और साथ में एक्चुअल इमेज, और नीचे की तरफ कुछ फीचर्स। पीछे की तरफ आपको देखने को मिलते हैं कुछ फीचर्स, साथ में स्पेसिफिकेशन, जैसे कि इसका ब्लूटूथ वर्जन 4.2, साथ में 2.5 इंच का फुल ड्राइवर देखने को मिलता है, DJ LED लाइट, 1800 mAh की बैटरी, और साथ में इसका वेट जो कि है 1.83 किलोग्राम। और बॉक्स के ऊपर देखने को मिलती है इसकी MRP जो कि है 12,990 रुपये। तो चलिए अब बॉक्स को ओपन करते हैं। जैसे ही आप बॉक्स को ओपन करेंगे, थर्माकोल से बॉक्स को अच्छे से इन्होंने कवर किया है, आप देख सकते हैं। और ऊपर से आपको मिलेगी ये ऑक्सी केबल, आप देख सकते हैं। देन उसके बाद मिलेगा आपको ये चार्जर, जो कि इसको चार्ज करने के काम आता है ये। और इसका जो वाट है वो 18 वाट है, और थोड़ा सा डिफरेंट है ये चार्जर, आप देख सकते हैं। अडोप्टर इसका 18 वाट का है। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपका FND का W40 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर। इसमें जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे कुछ इस तरह का दिखेगा आपको ये। और आप देख सकते हैं इसमें एक बारकोड भी दे रखा है। बारकोड से आप स्कैन करके इसकी क्वालिटी, ओरिजिनलिटी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आगे की तरफ FND की ब्रांडिंग, और आगे की तरफ 2 स्पीकर, और सेंटर में एक स्पीकर देखने को मिलता है जो कि 2.5 इंच का फुल रेंज स्पीकर, और आगे की तरफ LED लाइट। इसके टॉप में आपको कुछ बटन मिल जाएंगे। सबसे पहले है एक्स्ट्रा बेस का बटन, आप इसके बेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं। सेकंड पे है आपको LED लाइट का बटन। उसके बाद मिलेगा आपको ये वॉल्यूम का पॉज करने का बटन, आप वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद पावर का बटन, आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही अट्रैक्टिव सा ये लग रहा है। और जैसे ही इसको बैक करेंगे आप, कुछ इस तरह का दिखेगा ये आपको। राइट साइड में आपको देखने को मिलता है कंपार्टमेंट, जिसमें कि आप ओपन करके देख सकते हैं। इसको जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा ये। और उसमें मिलेगा सबसे पहले USB का इनपुट बटन, साथ में DC 5 वोल्ट का इनपुट चार्जिंग, एंड ऑक्सी केबल तथा TC कार्ड का सपोर्ट। इसका जो कवर है वो बहुत ही फिल्पी टाइप का है, बहुत ही अच्छा सा है। मतलब इसको आप इजीली ओपन कर सकते हैं, इजीली क्लोज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसकी साउंड टेस्टिंग भी कर लेते हैं। सबसे पहले मैं इसकी पावर ऑन करता हूं। आप देख सकते हैं LED लाइट जल गई है, यानी कि पावर ऑन हो गई है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अट्रैक्टिव सा लग रहा है ये। देन उसके बाद मैंने अपने फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन किया, और आप देख सकते हैं कि ये मुझे मेरे फ़ोन में इंडिकेट हो रहा है। अब मैंने कनेक्ट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मेरा ब्लूटूथ कनेक्ट हो रहा है। ये देखिए, अब कनेक्ट हो चुका है अच्छे से। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever. तो
फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।